क्या हो गया भाई गाड़ी में? कुछ नहीं हुआ। अरे क्या हो गया बता तो। अरे बस में जा यार भाई, अपना काम कर। तेल खत्म हो गया क्या? अरे काम कर ले यार अपना। अरे हो क्या गया? काम कर भाई यार, चाबी गुम गई गाड़ी की। अरे चाबी लगा के देख ले भाई, क्यों परेशान हो गया? चाबी अरे यार भाई और स्टार्ट हो गई। कॉलेज मेरी गाड़ी, मेरी चाबी, तो तू गाड़ी कहाँ लेके जा रही है ये बता। गाड़ी से